कर जियो जिंदगी जब तक मौत गले ना लगा ले। छोड़ दो सारे टेंशन, भुला दो उन सभी लोगों को जिन्होंने कभी तुम्हें दर्द दिया। हमें किसी से भी जलने की जरूरत नहीं है, क्योंकि इस दुनिया में सभी के लिए अटूट मात्रा में भगवान ने सब कुछ दे के रखा है। मांग लो किसी से माफी, कर दो सभी को माफ। कहां जाना है इस ईगो और घमंड को लेके। जीवन में वक्त बहुत कम है, तो बिगड़े हुए सारे रिश्तों को संवार लो। अगर किसी ने आपके साथ बुरा किया है तो उसका हिसाब ऊपर वाले को करने दो। आप तो बस फुल ऑन एंजॉय